क्या सच में एक श्लोक आपकी किस्मत बदल सकता है? क्या कुछ शब्द इतने शक्तिशाली हो सकते हैं कि वे आपके जीवन की दिशा बदल दें? क्या हम सब अपनी किस्मत को दोष देते हैं? कभी कहते हैं समय खराब है, कभी कहते हैं भाग साथ नहीं दे रहा है, लेकिन क्या कभी हमने सोचा किस्मत बदलती कैसे है? किस्मत आसमान से नहीं गिरती, किस्मत हमारे निर्णयों से बनती है और निर्णय हमारी सोच से बनते हैं। अगर सोच बदल जाए तो क्या किस्मत भी बदल सकती है? आज हम बात करेंगे गीता के एक ऐसे श्लोक की जो सदियों से इंसान को कर्म का असली अर्थ समझा रहा है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, कर्मण्येवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन। तुम्हारा अधिकार केवल कर्म करने में है, फल पर नहीं। फल की चिंता मत करो, केवल कर्म पर ध्यान दो। सोचिए, हम पढ़ाई क्यों करते हैं? नंबर के लिए। काम क्यों करते हैं? पैसों के लिए। व्यापार क्यों करते हैं? मुनाफे के लिए। हर कर्म के पीछे एक उम्मीद जुड़ी होती है, मुझे क्या मिलेगा, और यही उम्मीद धीरे धीरे डर में बदल जाती है। अगर रिजल्ट खराब आया तो, अगर प्रमोशन नहीं मिला तो, अगर मेहनत बेकार हो गई तो। जब डर आता है तो मन अस्थिर होता है, और जब मन अस्थिर हो तब निर्णय क्या होते हैं? गलत होने लगते हैं। श्री कृष्ण यह नहीं कह रहे हैं कि फल मिलेगा ही नहीं, वे कह रहे हैं फल की चिंता तुम्हें कमज़ोर बनाती है। जब आप पूरी निष्ठा से कर्म करते हैं, बिना डर बिना लालच, तब आपका ध्यान भटकता नहीं, आप अपना सबसे श्रेष्ठ देते हैं। और आप जब बार बार अपना श्रेष्ठ देते हैं तो परिणाम भी श्रेष्ठ आने लगते हैं। लोग कहते हैं इसकी किस्मत बदल गई। सच क्या है? किस्मत नहीं बदली, कर्म की गुणवत्ता बदल गई। अगर आप छात्र हैं, पढ़ाई को ज्ञान के लिए कीजिए, सिर्फ नंबर के लिए नहीं। यदि आप नौकरी में हैं तो काम को उत्कृष्टता के लिए कीजिए, सिर्फ वेतन के लिए नहीं। अगर आप जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं तो परिणाम के पीछे भागना बंद कीजिए, कर्म पर ध्यान दीजिए। तो क्या एक श्लोक किस्मत बदल सकता है? आपको मैं बता दूं, श्लोक खुद किस्मत नहीं बदलता, लेकिन वह आपकी सोच बदल देता है। और जब सोच बदलती है तो निर्णय बदलते हैं, निर्णय बदलते हैं तो परिणाम बदलते हैं, और जब परिणाम बदलते हैं तो किस्मत बदलती हुई दिखाई देती है। आज से निर्णय कीजिए, मैं अपना सर्वश्रेष्ठ कर्म करूँगा, फल की चिंता छोड़कर। शायद यहीं से आपकी किस्मत बदलने की शुरुआत हो। जय श्री कृष्णा।